أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا اس اجلاس کے معزز صدر فضیلۃ الشیخ اعجاز احمد ندوی صاحب اسٹیج پر موجود دیگر علماء کرام معزز شرکاء اجلاس اور پردہ نشین خواتین اسلام آج کے اس اجلاس میں آپ کے سامنے گفتگو کرنے کے لیے مجھے جو موضوع دیا گیا ہے وہ اہل بیت سے متعلق ہے اہل بیت سے متعلق مختلف موقعوں سے اور خطبات جمعہ میں ہم نے آپ کے سامنے گفتگو کی ہے اور اس حقیقت کو بار بار آپ کے سامنے بتایا گیا ہے کہ پیارے نبی کی جو اہل بیت ہیں آپ کے اپنے خانوادے کے جو لوگ ہیں آپ کے اپنے جو قریبی رشتہ دار ہیں جنہیں شریعت کی اصطلاح میں اہل بیت کہا جاتا ہے ویسے تو تمام صحابہ کی محبت یہ ایمان کا تقاضا ہے ایمان کا حصہ ہے لیکن خاص طور پر پیارے نبی کے جو اہل بیت ہیں آپ کی ازواج مطہرات ہیں آپ کی بیٹیاں ہیں آپ کے نواسے ہیں ان سب سے محبت کرنا یہ ایمان کا ایک اہم ترین تقاضا ہے اور آپ سلفی عقیدے پر لکھی گئی جتنی کتابیں ہیں آپ دیکھیں گے تمام ہی عقیدے کی کتابوں میں یہ نقطہ موجود ہے ونحب اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ ہم پیارے نبی کے تمام صحابہ سے بلا امتیاز محبت کرتے ہیں ونخص منہم اہل بیتہ تمام صحابہ سے ہمیں محبت ہے تمام صحابہ سے محبت کو ہم ایمان کا تقاضا سمجھتے ہیں اور خاص طور پر آپ کے جو اہل بیت ہیں ان سے محبت کو بھی ہم ایمان کا تقاضا سمجھتے ہیں عقیدے کی جو بھی کتابیں ہیں اس میں یہ بات بار بار ملتی ہے تکرار کے ساتھ ملتی ہے دیکھیے دنیا میں جو بھی فضیلتیں ہوتی ہیں وہ دو قسم کی ہوتی ہیں بعض فضیلتیں ایسی ہیں کہ انسان کوشش کر کے محنت کر کے حاصل کرتا ہے جسے کسبی نعمت کہا جاتا ہے کسبی فضیلت کہا جاتا ہے کہ انسان نے محنت کی ہے کوشش کی ہے جستجو کی ہے تب چل کے اسے یہ فضیلت حاصل ہوئی لیکن کچھ فضیلتیں ایسی ہوتی ہیں جو وہبی ہوتی ہیں وہبی کا مطلب یہ ہے یہ اللہ رب العالمین کا خاص فضل ہے وہ اپنے بندوں میں سے جسے دینا چاہے دے جس طرح کے نبوت کوئی نبی چاہ کر نبی نہیں بنتا پلاننگ کرے بیٹھ کے ہاں نبوت کا دعویٰ کرنے کے لیے کیا کرنا ہے کیا تیاری کچھ نہیں جب تک پیغمبر کے پاس وحی نہیں آ جاتی اس وقت تک پیغمبر کے خواب و خیال میں بھی یہ بات نہیں ہوتی کہ میں نبی بننے والا ہوں نبوت وہبی نعمت ہے وہبی فضیلت ہے ویسے ہی حضرات پیارے نبی کے اہل بیت کو یہ انعام یہ فضیلت اور یہ خصوصیت حاصل ہے جو کہ ایک وہبی فضیلت ہے کہ جو بھی آپ کی برادری آپ کی نسل اور آپ کے خاندان میں پیدا ہو گیا اللہ رب العالمین کے پاس بشرط ایمان
अहले बैत में से हो, ईमान ना लाए तो फिर तब्बत यदा अबी लहब व तब की वाइदें सुनेगा वो। अरे कोई खास सूरत किसी के बारे में नाजिल नहीं हुई, नबी के चचा के बारे में नाजिल हुई, तब्बत यदा अबी लहब व तब। पता चला अहले बैत की मोहब्बत और फजीलत की जो बात की जाती है ये बशर्त ईमान, ईमान की शर्त पर और अकीदे की सलामती की शर्त पर। तो अहले बैत से मोहब्बत ये ईमान का अहम तरीन तकाजा है। और अगर आप इसकी हिकमतें और इसके असबाब ढूंढेंगे ना, एक नुक्ता, दुनिया में कोई भी बड़ा काम करने वाला, इनकलाब लाने वाला, उस वक्त तक वो अपने मिशन में कामयाब नहीं हो सकता जब तक कि उसके मिशन में उसके घर वालों का साथ ना हो, उसकी बीवी, उसके बच्चे, उसके घर वाले जब तक उसके लिए सुकून का जरिया ना बने, उस वक्त तक कोई देखो घर में अगर सुकून ना हो ना, घरेलू जिंदगी में सुकून ना हो, घर से बाहर की जिंदगी में कोई भी मर्द अपना रोल अच्छी तरह अदा नहीं कर सकता। घर में अगर सुकून नहीं है, मदरसे में टीचर अच्छा नहीं पढ़ा सकता। घर में अगर सुकून नहीं है, कंपनी में जॉब करने वाला इंजीनियर अच्छी तरह से अपना जॉब अदा नहीं कर सकता। घर का सुकून ये इंसान को वो ताकत देता है, वो सुकून अदा करता है, जिस ताकत के बल पे वो अपनी जिम्मेदारी को एहसन तरीके से अदा करता है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबुव्वत और रिसालत की जो अजीम जिम्मेदारी निभाई, नबुव्वत और रिसालत की जो अजीम अमानत आपने संभाली, उसमें आपके अहले बैत का तआवुन, आपके अहले बैत की मदद कदम ब कदम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रही। हाँ प्यारे नबी नमाज पढ़ रहे हैं खाने काबा में, मक्की जिंदगी का वाकया है, अल्लाहु अकबर, सजदे में गए, ऊंट की ओझड़ी लाके डाल दी गई। और आपको मालूम है ऊंट की जो ओझड़ी बोले तो बोटी बोलते ना हमारी जबान में, ऊंट कैसा जानवर और उसकी ओझड़ी कितनी बड़ी। प्यारे नबी सजदे में गिरे हुए हैं, पड़े हुए हैं, ऊंट की ओझड़ी डाल दी गई आपके ऊपर, आपसे उठा नहीं जा रहा। अल्लाहु अकबर, आपके दुश्मन बैठे हुए हैं, दाद दीजिए, आपकी बेटी हजरत फातिमा रजी अल्लाह वन्हा की शजात, जुरत, बहादुरी, हजरत फातिमा दौड़ी दौड़ी चली आती हैं और अब्बा जान की पीठ पे ये जो ओझरी काफिरों ने डाल रखी है, बड़ी हिम्मत से दुश्मनों की निगाहों के सामने हटाती हैं। ये मक्की जिंदगी से, रोजे अव्वल से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर वाले, आपके जितने फैमिली मेंबर्स थे, आपकी बेटियां, आपकी अजवाज मुतहरात, मक्की जिंदगी में खासकर हजरत खदीजा और बाकी अजवाज मुतहरात मदनी जिंदगी में, इनका बड़ा ताउन आपके साथ रहा। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास इन्हें ये फजीलत मिली, ये मकाम मिला कि नबी के अहले बैत की मोहब्बत ऐन तकाजा है ईमान तहरी। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने, देखिए मैंने सूरतुल अहज़ाब की एक आयत पढ़ी, सूरतुल अहज़ाब एक ऐसी सूरत है जिसमें प्यारे नबी की खसूसियात का तज़किरा है, प्यारे नबी के फजाइल का तज़किरा है। उसमें खास तौर पे अल्लाह ताला ने प्यारे नबी के अहले बैत का तज़किरा किया, कहा इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिब अन्कुम अर्रिज़्ज़ा अहलल बैत। ऐ नबी के घर वालों, ऐ नबी के अहले बैत, अल्लाह हर किस्म की गंदगी तुमसे दूर करना चाहता है। वह युताहिरकुम तत्हीरा, और तुम्हें हर तरह से अल्लाह पाक करना चाहता है। इससे पहले की आयतें देखेंगे अगर आप, या निसा अन्नबी, या निसा अन्नबी, प्यारे नबी की अजवाज मुतहरात से खिताब है, प्यारे नबी की बीवियों से खिताब है, प्यारे नबी की अजवाज मुतहरात से मुखातब होकर कुछ अहम तालीमात दी गई। कर नफी बुयूतिकुन वला तबर्रजन तबर्रुजल जाहिलियतिल उला वकिमनस्सला वातीनज़्ज़का। ऐ नबी की बीवियों, अपने घरों में टिकी रहो, तुम्हारा दायरे कार तुम्हारा अपना घर है, और इजहारे जीनत करती हुई बाहर ना फिरा करो। घरों में रख के क्या करना है, नमाज कायम करो, खर्च करती रहो, अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करती रहो।
उससे पहले वाली आयत में कहा गया फला तखज़ना बिल कौल फयत्मअ अल्लज़ी फी क़ल्बिही मरज़, अजनबी मर्दों से बात ना करो, अजनबी मर्दों से बात करने की अगर जरूरत पेश आ जाए तो जरा सख्त लहजे में बोला करो, नरम लहजे में बोला ना करो, इसलिए कि अगर तुम नरम लहजे में बात करोगी तो सामने वाले की नीयत अगर साफ नहीं होगी उसके दिल में तरह तरह के वसवसे आएंगे। इन सब तालीमात को देने के बाद अल्लाह ने कहा ये तालीमात तुम्हें क्यों दी जा रही हैं? क्योंकि ऐ नबी की घरवालियों, ऐ नबी के अहले बैत, अल्लाह तुम्हें हर किस्म की अखलाकी गंदगी से बचाकर, हर तरह की अखलाकी बुराई से पाक करके अल्लाह तुम्हें ताहिर करना चाहता है, पाकीजा शख्सियतों के रूप में तुम्हें देखना चाहता है। ये आयतें बताती हैं प्यारे नबी की जितनी ज़ौजात हैं ये सब प्यारे नबी के अहले बैत में से हैं। शिया क्या बोलते हैं? शिया बोलते हैं कि अज़वाज मुतहरात अहले बैत में से नहीं है। शिया क्या बोलते हैं? प्यारे नबी की जो और सारी बीवियां हैं ये अहले बैत में से नहीं है और अहले बैत की जो फजीलतें हैं वो इनको हासिल नहीं होंगी। क्या बोलते हैं अहले बैत कौन है? एक सही हदीस से गलत इस्तिदलाल करते हैं। हदीस सही है, इस्तिदलाल गलत है। क्या है? बोलते अहले बैत कौन? हजरत अली, हजरत फातिमा, इनसे जो नस्ल चली बस यही अहले बैत कहलाएंगे। सही है, अच्छा दलील सही है, इस्तिदलाल गलत है। देखो जब नजरान के ईसाइयों का वफद आया मदीने में और आसमा और ईसा अलैहिस्सलाम के सिलसिले में वो प्यारे नबी से बहस करने लगे, तकरार करने लगे, आसमान से वही नाजिल हो गई मुबाहले का चैलेंज देती हुई, कहा कि इन ईसाइयों से कहें कि अगर इन्हें ईसा अलैहिस्सलाम के सिलसिले में इनके अपने जो अकाइद हैं कि वो नऊज़ुबिल्ला सालिसु सलासा थे, इब्नुल्ला थे, तो चलो कहो कि आओ मुबाहला करते हैं। फकुल तआलौ नदु अबना अना व अबनाकुम व निसाअना व निसाअकुम व अनफुसना व अनफुसकुम थुम्मा नबतहिल फनजअल लअनतल्लाहि अलल काज़िबीन। कहो ए मोहम्मद इन ईसाइयों से चलो अगर तुम्हें इसरार है कि तुम्हारा अकीदा सही है और हमारा मानना है कि ईसा अलैहिस्सलाम के सिलसिले में हमारा अकीदा सही है, वो अल्लाह के बंदे और उसके रसूल थे, अगर मानते नहीं हो चले आओ मुबाहला करते हैं, बुला लो अपने बच्चों को, बुला लो अपनी अपनी बीवियों को, चले आओ मैदान में। या जब नाजिल हुई ना प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली, हजरत फातिमा, हजरत हसन, हजरत हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु अजमाईन, इनको बुला लिया, एक चादर ले लिया आपने, खुद चादर में वो शामिल हो गए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन चारों को भी ले लिया उस चादर में, कहा अल्लाहुम्मा हाउलाए अहलु बैती, ऐ अल्लाह ये मेरे अहले बैत हैं जो मुबाहले के लिए तैयार हैं, मैं अपने अहले बैत को बुला लिया हूं, रेडी हूं अब मैं मुबाहले के लिए। हजरत अली, फातिमा, हसन, हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु अजमाईन। अच्छा हुआ क्या? क्रिश्चियन डर गए, वो जानते थे प्यारे नबी सच्चे नबी हैं, सच्चे रसूल, जानते थे, उनके सीने को चीर कर उनके दिलों में लिखी तहरीर देखी जाए। कुरान से बढ़ के कुरान की इस बात से बड़ी बात क्या हो सकती है? यारिफूनहु कमा यारिफूना अबनाहुम अल्लज़ीना आतैनाहुमुल किताब, वो अहले किताब जिनको हमने आसमानी किताब दे रखी है, वो इस पैगंबर को यानी नबी अरबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वैसे ही जानते हैं जैसे अपनी औलाद को जानते हैं। अपनी औलाद को पहचानने में कभी इंसान से भूल नहीं होती, कहा अपने बच्चों की तरह वो नबी को जानते हैं। इसीलिए नजरान से जो ईसाई आए हुए थे जब प्यारे नबी ने इन चारों को अपनी चादर में लेकर मुबाहले के लिए आमादगी और तैयारी का इजहार किया, वो आपस में कहने लगे अगर हम मोहम्मद से मुबाहला करेंगे हम और हमारी सारी नस्लें बर्बाद हो जाएंगी। मुबाहले का चैलेंज उन्होंने कबूल किया नहीं। यहां शिया क्या बोलते हैं? देखो प्यारे नबी सिर्फ किसे लिए चादर में? हजरत अली, फातिमा, हसन, हुसैन रजी अल्लाह अन्हु अजमाईन, और इनको लेके बोले अल्लाहुम्मा हाउलाए अहलु बैती, अल्लाह ये मेरे अहले बैत हैं।
ठीक है, वो तो हमारा भी मानना है, वो तो हमारा भी अकीदा है कि प्यारे नबी के अहले बैत में हज़रत अली भी हैं, हज़रत फातिमा भी हैं, हसन भी हैं, हुसैन भी हैं, वो तो हमारा भी मानना है। शिया जो ये कहते हैं अहले बैत बस यही है, ये गलत। इस हदीस में ये कहीं नहीं है कि अहले बैत यही हैं और इतने ही हैं, ये कहीं नहीं है। सूरह अहज़ाब की जो आयत में अभी आपके सामने पढ़ाना, उसमें अहलुल बैत की इस्तिलाह कहां आई है, अजवाज मुतहरात के सियाक में आई है, जहां नबी की अजवाज मुतहरात का तस्करा है, नबी की बीवियों का तस्करा है, या निसा नबी, या निसा नबी कुरान जहां कहता है, उस सियाक में अहलुल बैत की इस्तिलाह आई है, जो इस बात की दलील है कि प्यारे नबी की सारी ही बीवियां अहले बैत के मफहूम में आती हैं। बहरहाल कहना यह है कि अहले बैत के मफहूम को लेकर शिया बड़ा कंफ्यूजन पैदा करते हैं, जो कि इंतहाई गलत बात है। और हजरात, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहादीस में तलकीन की है, इस उम्मत को नसीहत की है, मेरे बाद मेरे अहले बैत का ख्याल रखना, उज़क्किरुकुमुल्लाह फी अहली बैती। आपने 12-3 दफे फरमाया, लोगों मैं अपने अहले बैत के सिलसिले में अल्लाह की याद दिलाता हूं तुम्हें, अल्लाह की याद दिलाता हूं। मतलब ये है कि मेरे अहले बैत पर किसी भी किस्म की ज्यादती करते हुए अल्लाह से डरना, मेरे अहले बैत पर ज्यादती नहीं करना। और ये तालीम ऐसा नहीं कि प्यारे नबी को सिर्फ अपने घर वालों की फिक्र लायक है और अपने घर वालों के सिलसिले, नहीं नहीं, प्यारे नबी की जबान पे जो नसीहतें थी, आपकी जो तालीमात थी, आपने हमेशा से किसी पे भी जुल्म न करने की बात कही। दुनिया से जा रहे थे तो आपकी जबान पे क्या अल्फाज थे, अस्सला वमा मलकत ईमानुकुम वमा मलकत ईमानुकुम, नमाज का ख्याल रखो और अपने गुलामों और लौंडियों को मत सताओ, गुलामों और लौंडियों के हुकूक का ख्याल रखो। प्यारे नबी ने तमाम के हुकूक की बात कही है, तो वैसे ही अपने अहले बैत के हुकूक भी याद दिलाए हैं कि उज़क्किरुकुमुल्लाह फी अहली बैती, मैं अपने अहले बैत के सिलसिले में अल्लाह की याद दिलाता हूं। इनका मकाम जितना बुलंद है, इनका मेयार अमल भी इतना ही नाजुक है। देखो, आम गरीब, कोई भी गरीब हो, ज़कात ले ले सकता है, सदका ले सकता है, गरीब इंसान, कोई भी मुसलमान गरीब होए जकात ले सकता है, सदका ले सकता है, अहले बैत अगर गरीब हैं नहीं ले सकते, नहीं ले सकते, जकात भी नहीं ले सकते वो, सदका भी नहीं ले सकते वो, अल्लाहु अकबर, अहले बैत के मासूम बच्चे भी नहीं ले सकते। हजरत हसन के साथ प्यारे नबी जा रहे थे, खजूर गिरी हुई थी, छोटे से बच्चे थे हजरत हसन, खजूर उठा के मुंह में रख ली है हजरत हसन, प्यारे नबी ने फौरन कहा कख कख, थूक दो थूक दो। फिर आपने फरमाया अमा तालम अन्ना ला नकुलो सदका, बेटे हसन मालूम नहीं कि हम अहले बैत के लिए सदका जायज नहीं है। मतलब उस खजूर के सदके के होने का अंदेशा था, वो खजूर हो सकती है सदके की हो, इसलिए प्यारे नबी ने अपने घर वालों में से एक मासूम बच्चे को भी वो खजूर खाने नहीं दी। हाँ, उसके बदले में शरीयत ने अहले बैत को इज्जत की रोजी अता की। कौन सी रोजी मालूम? जिहाद के बाद जो माले गनीमत हासिल होता है, नहीं, माले गनीमत का पांचवां हिस्सा जो इज्जत की रोजी है, उस पांचवें हिस्से में नबी के अहले बैत का भी हक है। यह बहुत बड़ी हकीमाना तालीम है। अगर जकात और सदका अहले बैत को देना जायज होता ना, हर जकात निकालने वाले की ख्वाहिश होती कि मेरी जकात किसको जाए, नबी के अहले बैत को जाए, उम्मत के फकीर महरूम हो जाते, उम्मत के गरीब महरूम हो जाते। हर जकात निकालने वाला अहले बैत ही को ढूंढता कि मेरा सदका अहले बैत खाए। प्यारे नबी ने ये तालीम देकर उम्मत के गरीबों के हुकूक का तहफ्फुज कर दिया कयामत की सुबह तक के लिए सलावातुल्लाह वसलाम। बहरहाल हजरात, अहले बैत की मनकबतें बहुत हैं, फजीलतें बहुत हैं, लेकिन बुनियादी जो बात है वो क्या है? अहले बैत को मौजू बनाकर, अहले बैत के हवाले से इस उम्मत में बहुत सारी गुमराहियां पैदा हुई, बहुत सारे गलत अकाइद जन्म लिए, बहुत सारी बिदात, बहुत सारी खुराफात ने जन्म लिया।
एक तरफ इफरात तो दूसरी तरफ तफरीत और दोनों ही गलत। बिल इख्तिसार मैं इस इफरात और तफरीत की वजाहत करके अपनी बात खत्म करता हूं। इफरात क्या है? प्यारे नबी की वफात के बाद अहदे सहाबा में, सहाबा के रहते हुए अहले बैत की शान में, देखो एक चीज है, अकीदत हमेशा अंधी हुआ करती है। अकीदत जिससे होती ना इंसान को, इंसान अकीदत में हमेशा अंधा हो जाता है। हुआ ये कि प्यारे नबी के अहले बैत की जो फजीलतें बयान की गई हदीसों में, उन फजीलतों से तजावुज करते हुए बाज लोग गुलू के शिकार हुए। एक तो गुलू, दूसरे साजिशी जहन भी था। कुछ यहूदी जहन अब्दुल्ला बिन सबा जैसे एक साजिशी जहन लेकर इस्लाम में दाखिल होने की एक्टिंग उन्होंने की और मुसलमानों में इंतशार पैदा करने के लिए सबसे आसान तरीका उन्हें यह नजर आया कि नबी के अहले बैत की मोहब्बत का वास्ता लेकर हम इस उम्मत को बांटेंगे। चुनांचे किबारे सहाबा के रहते हुए ऐसे ऐसे गलत नजरियात जन्म लेने लगे। मशहूर कर दिया गया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने बाद हजरत अली के हक में वसीयत की थी कि मेरे बाद तुम खलीफा बनना। हा? मतलब क्या? हजरत अबू बकर पे हमला, हजरत उमर पे हमला, हजरत उस्मान पे हमला, तू सारे सहाबा पे हमला कि इन्होंने गोया नौजुबिल्ला सुम्मा नौजुबिल्ला हजरत अली के हक में जो प्यारे नबी की वसीयत थी उसको नाफिज नहीं किया, उनको खिलाफत नहीं दी, खुद खिलाफत अपने पास। ये बात सहाबा के रहते हुए शुरू हो गई। इसीलिए देखो एक हदीस, मशहूर हदीस है, हजरत आयशा फरमाती हैं, यकुलून इन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम औसा इला अली लकद खनसत नफ्सुहु لقد دعا بالتسط ليبول فيه فانخنثت نفسه وما شعرت فإلى من أوصى। सुनिए हजरत आयशा की ये बात। हजरत आयशा फरमाती हैं, मैं सुन रही हूं कि लोग ये बात बोल रहे हैं, कुछ लोग, के प्यारे नबी ने हजरत अली को आखिरी वक्त में खिलाफत की वसीयत की है। हजरत आयशा बोल रही, मैं सुन रही हूं लोगों में बात ये चर्चे हो रहे हैं कि आखिरी वक्त में प्यारे नबी ने हजरत अली के हक में वसीयत की थी। फरमाती हैं, कब वसीयत कर दी अल्लाह के नबी ने हजरत अली को कि प्यारे नबी की जिंदगी के आखिरी दिन, आखिरी अय्याम मेरे हुजरे में गुजरे हैं, मेरे घर में गुजरे हैं, मेरी आंखों के सामने गुजरे हैं और आपकी आखिरी सांसें तो मेरी गोद में गुजरी हैं। कहा कि आपका आखिरी लम्हा तो यूं था कि आपने तश मंगवाया, इस्तिंजा की जरूरत आपको महसूस हुई, पेशाब करना चाहा, आपने तश मंगवाया, तश लाने के लिए लोग गए, तश आने से पहले आपकी रूह कफसे उनसुरी से परवास कर गई। मेरी आंखों के सामने आपने आखिरी सांसें ली हैं, मेरी आंखों के सामने आपकी जिंदगी के आखिरी अय्याम गुजरे हैं। कहां से हजरत अली को वसीयत कर दी? हां, हजरत आयशा। और हजरत अली ने कभी अपने हक में इन चीजों का दावा किया ही नहीं, कभी नहीं। ये जो गुलू करने वाले थे, अहले बैत की मोहब्बत का वास्ता देकर उम्मत में फितना पैदा करने का जो जहन था, इस जहन ने ये सब शोशे छोड़े। और आपको मालूम है कि गुलू होते होते खुद हजरत अली के जीते जी कहां तक पहुंचा गुलू? ये एक जनादिका पैदा हो गए, जिंदीक लोग जिन्होंने हजरत अली की उलूहियत का दावा किया, कहा कि अली आप ही खुदा हैं। हजरत अली को इतना गुस्सा आया, हजरत अली ने उन सब जनादिका को जला डाला, जला डाला। और जब जलाया तो कहते हैं अब तो और यकीन हो गया कि आप ही हैं, इसलिए कि आग का अजाब तो खुदा ही देता है। अकीदत कितनी अंधी होती है। उसके बाद भाइयों, एक फिरका ही वजूद में आया
जिसे शिया कहा गया शुरू में, बाद में जब हजरत हुसैन रजी अल्लाह की शहादत हुई, इन तारीखी हादिसात के बाद ये शिया रवाफिज की शक्ल इख्तियार कर गए। शिया और रवाफिज में क्या फर्क है? शिया एक बुनियादी नाम था उन लोगों के लिए जिन्होंने हजरत अली की शान में गुलू किया, और रवाफिज उनको कहते हैं जो बाद में तशय्यों के नाम पर शिया नामी ग्रुप जो वजूद में आया उसमें मजीद एतिकादी खराबियां पैदा होती गईं, अइम्मा इस्ना अशर का अकीदा पैदा हो गया, फला फला तशय्यों में गुलू की इंतहा को जो लोग पहुंचे उन्हें आगे चलकर रवाफिज का नाम दिया गया। और आज आप देखो, हाँ, दीन मुहर्रम जब आता है तो देखो ये कोई नया ही दीन है जैसे ये मुहर्रम जब आता है देख सकते हैं ये अहले तशय्यों का दीन क्या है, अहले तशय्यों के अकायद क्या है। मैं क्या कहूं हजरात, हाँ, साफ साफ कहते हैं उनके मुकर्ररीन उनके खतीब के आसमान में जो अली था वही जमीन में अली बन के आ गए। अल्लाह के नामों में से क्या है? अल अली। अल्लाह के नामों में से एक अल अली। क्या बोलते हैं? जो आसमान में अली था वही जमीन में भी अली बन के आ गए। यानी नऊज़ु बिल्लाह हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु की उलूहियत के कायल हैं, उनको इलाह खुदा समझते हैं। अच्छा, प्यारे नबी की रिसालत और प्यारे नबी की रिसालत को मानते भी हैं तो यूं मानते हैं कि असल में जिब्रील आए थे अली के पास, गलती से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास चले गए। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। कुरान, कुरान को माना तो कैसे माना? कहा कि ये कुरान जो है तो कुरान पर नामुकम्मल है, ये 40 पारे का कुरान था, कहां चले गए भाई 10 पारे? ये अबू बकर उमर और उस्मान ने गायब कर दिए, इसलिए कि ये 10 पारे अहले बैत और हजरत अली की फजीलत में थे। अलम नशरह लक सब्रक वज़अना अनका विज़रक वज़अलना अलियन सिहरक। देख रहे हैं आप एक्स्ट्रा फीडिंग आयत, बिल्कुल अलम नशरह लका सदरक वज़अना अनका विज़रक, व यहां एक्स्ट्रा फीडिंग वज़अलना अलियन सिहरक, और हमने अली को आपका दामाद बनाया। एक नया ही दीन है ये, एक नई शरीयत है, जैसे दीन मोहम्मदी से बगावत है ये। खैर, इस सिलसिले में तो आप गुफ्तगू बहुत सुनते हैं, वक्त भी हो रहा है। आखिरी बात, ये इफरात है, दूसरी तरफ तफरीत है, तकसीर है। तकसीर क्या है मालूम? जब एक तबका वो पैदा हुआ जो नबी के अहले बैत की शान में गुलू करने लगा, तो उसके रिएक्शन और रद्द अमल में एक और जमात पैदा हुई, उसका नाम था नवासिब। इनका अकीदा क्या है? ये नबी के अहले बैत के दुश्मन है, ये मानते नहीं नबी के अहले बैत की फजीलत को, बोलते नहीं नहीं नहीं, जैसे आम लोग वैसे ये लोग, इनकी कोई खास खसूसियत नहीं, इनकी कोई खास फजीलत नहीं। और तारीख का सबसे बड़ा नासिबी कौन है जिसने नबी के अहले बैत की शान में बड़ी गुस्ताखियां की? तारीख का सबसे बड़ा नासिबी जो है हज्जाज बिन यूसुफ अस्सकफी, हज्जाज बिन यूसुफ अस्सकफी, जो कूफे का गवर्नर था, बड़ा सफाक था, जालिम था, खूनरेज इंसान था, ये बहुत बड़ा नासिबी था, नबी के अहले बैत का दुश्मन था। याद रखो, ये दोनों ही फिक्रे और दोनों ही नजरियात आज पाए जाते हैं, शिया तो पाए ही जाते हैं, नवासिब नासिबी जहनियत भी आज पाई जाती है, जो नबी के अहले बैत की फजीलत का इनकार करते हैं। अहलुल हदीस का अकीदा क्या, सलफ़े सालिहीन का अकीदा क्या? ये भी गलत, ये भी गलत। शिया का इफ़रात भी गलत, नवासिब की तफरीद भी गलत। अहलुस सुन्ना वल जमा, अहलुल हदीस और सलफ का अकीदा है प्यारे नबी के अहले बैत अगर वो ईमान ला ले उनका मुकाम ही कुछ है, उनका मर्तबा ही कुछ है। हम दिलो जान से उनके मकाम को तस्लीम करते हैं, हम अहले बैत की मोहब्बत का चर्चा करते हैं, हम अहले बैत की कुर्बानियों को दिलो जान से तस्लीम करते हैं, और हम प्यारे नबी की वसीयतें जो आपने अहले बैत के सिलसिले में फरमाई हैं उन वसीयतों का हम भी लिहाज रखते हैं, और इंशाल्लाह हमारी आने वाली नस्लें भी लिहाज रखेंगी। दुआ है रब्बुल आलमीन से अल्लाह ताला हम सबको, आप सबको शरीयत के और सारे शोबों की तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले बैत के सिलसिले में भी मोतदिल मौकफ
इंसाफ का मौकिफ जो किताब और सुन्नत की रोशनी में बगैर और इफ्तिफरात और तफरीत के उन्हें दिया गया है उस मौकिफ को अपनाने और उस पर तादम हयात कायम रहने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।